मुझे नहीं आता प्यार का इजहार करना, मुझे नहीं आता प्यार का इजहार करना। काश तुम आंखों की भाषा समझ लेती। मैं कुछ कहना चाहता था लेकिन कह नहीं पाया। दिल में जो बात थी वो जुबान पे आती थी, लेकिन लफ्जों में तब्दील होने से पहले ही कहीं खो सी जाती थी। क्या वो प्यार था? आंखों से आंखें मिल गई, बातों से बातें मिल गई, बातों के लिए मुलाकातें बढ़ गई और वो मुलाकातें धीरे धीरे दोस्ती में तब्दील हो गई। तब तुमने मुझसे एक बात कही थी कि शुभम, लड़की का हाथ हमेशा इस तरह से हाथ में पकड़ते हैं। और मैं पगला मन ही मन में मुस्कुरा कर कह गया कि मैं तुम्हारा ये हाथ जिंदगी भर पकड़ के रखना चाहता हूं।